दोस्तों आजकल बहुत ज़्यादा लोग घर्राटे ले रहे हैं क्योंकि क्या है, क्योंकि वो घर्राटे लेते हैं उनको तो कुछ प्रॉब्लम नहीं होती, बेचारे जो पास में सोते हैं उनकी बहुत प्रॉब्लम हो जाती है। खैर उनको भी प्रॉब्लम आती है, नींद नहीं आती, कई बार खुलती है। ये वाली प्रॉब्लम को देखते हुए जो कंपनियां हैं उनने इसका फ़ायदा उठाते हुए डिवाइस निकाला है जिसको कहते हैं नो स्नोर डिवाइस। ये बहुत मार्केट में चल रहा है, अमेजॉन फ्लिपकार्ट हर जगह मिल रहा है। ये क्या वाकई काम करता है? क्योंकि मुझे घर्राटे नहीं आते हैं तो मैंने इस पर अपने आप पे टेस्ट नहीं करा, लेकिन मेरे फादर बहुत ज़्यादा लेते हैं तो उनको मैंने एक दो दिन मैंने कहा कि आप इस डिवाइस को यूज़ करें, तो आप बताइए इसका क्या रिव्यू हो। तो उन्होंने बताया क्या है तो वो मैं आपको बताऊंगा। तो अगर आप घर्राटे रहते हैं तो इसको यूज़ करना है या नहीं, क्योंकि अभी तक मार्केट में शायद इसकी कोई मेडिसिन या ऐसी कोई दवाई नहीं आई है कि आप घर्राटे ले और घर्राटे आपके ख़त्म हो जाए। क्योंकि ये एक मैकेनिज्म होता है थ्रोट, टंग और इस सिस्टम का, वो क्या है वो आगे मैं बताता हूँ। और इसलिए क्या ये डिवाइस हम यूज़ कर सकते हैं, तो इसके बारे में सब कुछ बताऊंगा। दिस इज अभिषेक एंड वेलकम टू केयर फॉर हेल्थ एंड फिटनेस। तो सबसे पहले बता दूं वो डिवाइस है ये, नहीं ये, ओके सॉरी, ये नो स्नोर के नाम से आता है और ये अमेजोन पे आसानी से मिल रहा है क्योंकि इनका मानना है कि अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो आपको घर्राटे बिल्कुल नहीं आएंगे या फिर बहुत ज़्यादा ही कम हो जाएंगे, आवाज़ कम हो जाएंगी। क्योंकि घर्राटे अगर सामने वाला ले रहा है तो ले भैया जितने लेना है, क्योंकि हमें नींद आ रही है बस आवाज़ मत कर। तो कहने का मतलब ये आवाज़ कम करता है घर्राटे का। तो इसके अंदर डिवाइस में एक स्लीप है और उसके साथ एक बॉक्स आया ब्लू कलर का। तो सबसे पहले बता दूँ ये किस तरह का दिखता है। ये मेरे फादर ने यूज़ करा हुआ है इसलिए बता दूँ, इस तरह का आता है। ये शायद सिलिकॉन टाइप मटेरियल का है और इसको हम जॉ के अंदर फंसाते हुए बताता हूँ कैसे। और इनमें वर्क क्या करता है, देखिए ये सबसे पहले कैसे वर्क करता है मैं बता दूँ। क्या होता है कि आपकी जो टंग है और आपका जो थ्रॉट का बैक है उसके बीच में क्लियरेंस बिल्कुल खत्म हो जाता है, जिसके अंदर जब आप एक्सेल करते हैं, सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, तो जब आप छोड़ते हैं तो वो क्लियरेंस जगह नहीं होती निकलने की, जिसके कारण स्नोरिंग की आवाज़ आती है। तो उसको हटाने के लिए उन्होंने एक डिवाइस बनाया है जिसके कारण आपका लोअर जो जरा सा डिस्प्लेस हो जाएगा, बहुत हल्का सा, ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ही डिस्प्लेस हो जाए, पोजिशन चेंज नहीं होगी, वो थोड़ा सा मूव हो जाएगा, आगे हो जाएगा, जिसके कारण आपके थ्रोट और टंग के बीच में जो गैप है वो थोड़ी आ जाएगी, जिसके कारण स्नोरिंग की आवाज़ कम हो जाएगी, ऐसा इनका मानना है। अब इसको यूज़ कैसे करते हैं, देखिए ये इस तरह का आता है और इसके आगे एक शायद एयर पास निकालने के लिए होता है। और बता दूँ ये यूज़ किस मैकेनिज्म से करता है, देखा होगा आपने, जब भी कोई घर्राटे लेता है वो मुंह बंद नहीं करता, मुंह बंद कर देगा तो वो सांस को छोड़ ही नहीं पाएगा बाहर, क्योंकि यहाँ भी लॉक हो चुका है, वो कुछ गैप है नहीं, तो वो फिर मुंह से लेता है। तो उसका ही यूज़ करते हुए उन्होंने बनाए। ये इस तरह का आता है, इसको आपकी जॉ में फंसाना पड़ता है, ठीक है। अब आप जॉ में फंसाएंगे तो इसको कैसे फंसाना है, इसको पानी में डालना है, गर्म पानी में कम से कम 2 मिनट तक, ठीक है। 2 मिनट तक आपने पानी में डाला, सॉरी 20 मिनट 20 सेकंड, इसमें कहा लिखा है 20 सेकंड तक, आपने इसमें 20 सेकंड 30 सेकंड तक अच्छे गर्म पानी में डाला, जिसके कारण ये बहुत ही नरम हो जाएगा। तो फिर आप इसको जब जॉ में रखेंगे और उसके बाद दबाएंगे, ठीक है। जब आप दबाएंगे और अच्छे टाइट दबाएंगे, तो टाइट दबाने के बाद आपके जो टीट्स है, जितने भी टीट है, वो सारे इंप्रेशन इस पे आ जाएंगे और अपनी पोजीशन फिक्स हो जाएंगे। उसको निकाल के आपको कम से कम 2 मिनट बहुत ज़्यादा ठंडे पानी में रखना है, ताकि ये आपका शेप बना ले पूरा, जिस तरह जो आपका माउथ का शेप है दांतों का, उसका शेप बना ले। तो उसके बाद आप इसको लगाइए। तो ये जो आप देख रहे हैं पूरे, इनमें आपके नीचे के दांत और ऊपर के दांत फिक्स हो जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद ये जो उसमें लगा रहता है एयर पास करने का, ये निकाल दीजिए और सो जाइए, ठीक है। फिर आपको नींद आएगी और आप घर्राटे नहीं लेंगे। ये मेरे फादर ने 1 दिन 2 दिन 3 दिन यूज़ करा है, तो मैं बताता हूँ उन्होंने क्या बोला। पहली बात तो इसको लगाने के दिन, पहले दिन तो उनको नींद ही नहीं आई, क्योंकि बहुत ज़्यादा अनकंफर्टेबल था, बहुत ज़्यादा। वो मुश्किल से 10 मिनट भी बहुत ज़्यादा बोल दिया मैंने, 5 या 7 मिनट में उन्हें निकाल के फेंक दिया, क्योंकि वो बहुत अनकंफर्टेबल था। फर्स्ट टाइम लगाते, हम समझते हैं कि ये फर्स्ट टाइम लगा है तो शायद प्रॉब्लम आती है, क्योंकि आज तक जीवन में कभी ऐसे कोई डिवाइस लगा के सोया नहीं है, तो ये प्रॉब्लम हो सकती है। सेकेंड डे उन्होंने लगाया, बोले आधे घंटे में मेरा वो जो दांत है जबड़ा वो दुखने लग गया, तो उन्होंने फेंक दिया। तीसरे दिन लगाया तो उनको थोड़ी मतलब
सुकून मिला कि हाँ ठीक है। कहने का मतलब है कि इसको लगाने का मैकेनिज्म जो है वो थोड़ा डिफिकल्ट है और उसके कारण अनकंफर्टेबल फील आती है। तो मैक्सिमम 10 में से 6 या 7 लोग इसको नहीं यूज़ करेंगे। मेरे फादर ने यूज़ नहीं करा, उन्हें दे दिया वापस कि तू ले ले बट मुझे वीडियो बनानी थी, आपको बताना था, इसलिए मैंने उनसे लिया वापस और आपको बता रहा हूँ। लेकिन बहुत वो लोगों को ये यूज़ भी हो रहा है, क्योंकि क्या है कि इतनी ज़्यादा घर्राटे की प्रॉब्लम आ रही है कि अगर आप इसको यूज़ करेंगे तो, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता कि 10 में से 10 लोगों को ही प्रॉब्लम है, हो सकता है 10 में से 5 को 6 को, लेकिन 4 लोगों को तो इससे फ़ायदा मिला ना। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा ही प्रॉब्लम है, आपको क्या प्रॉब्लम आएगी, आपके पड़ोस वालों को जो आपको सोता है आपके साथ, उनको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम है, तो प्लीज़ आप एक बार इसको लाके ट्राई कर सकते हैं। तो इसलिए जो लेते हैं उनको तो प्रॉब्लम नहीं होती है, जो बेचारे पास में सोते हैं उनको प्रॉब्लम होती है। तो मेरे फादर ने इसको फेंक दिया और मेरी मम्मी को उन्होंने दे दिए कुछ ईयरबड्स रुई तरह की आती है, कॉटन, उन्होंने फंसाए और सो गए पहले की तरह, क्योंकि घर्राटे आते हैं तो नींद तो आती नहीं है, तो फिर उनको थोड़ी आदत पड़ गई और थोड़ी रुई या कॉटन लगा के सो जाती है, तो फिर ये डिवाइस उन्होंने फेंक दिया, काम नहीं करता। तो मेरे फादर को इसको काम नहीं आया। हाँ 20-30% उनको फ़ायदा मिला था, बट वो इतना अनकंफर्टेबल फील कर रहे थे कि उन्होंने रात में निकाल के फेंक दिया और फिर चालू हो गए। हाँ, नेचुरल तरीके से भी ठीक हो सकता है। मैं बता दूं कि नेचुरल तरीके से घर्राटे कैसे ठीक हो सकते हैं, मैं बता दूं, बहुत ज़्यादा नहीं। नेचुरल तरीके से मैं भी पहले 3 या 4 साल पहले घर्राटे लेता था, बट उसके बाद मैंने योगा करने लग गया, आसन करने लग गया, जैसे कपालभाति, अनुलोम विलोम, तो उसके कारण जो मेरा थ्रॉट और टंग का जो वर्किंग मैकेनिज्म है वो इतना अच्छा हो गया कि मैं कैसे भी सो जाता हूँ तो घर्राटे बिल्कुल नहीं आते। और उसके बाद कफ वगैरह ये भी प्रॉब्लम, थ्रॉट, ईयर्स, जितनी भी प्रॉब्लम होती है ये रिलेटेड, वो सारी हिस्से सॉल्व हो गई योगा और मेडिटेशन पे। तो जाहिर सी बात है योगा से होता है, आप सभी को पता है, लेकिन जो बेचारे आलसी कुछ नहीं कर पाते तो ये लेके आते हैं। तो अगर आप लेना चाहते हैं, इसको अमेजोन पे मिलता है आराम से 400-500 रुपये का। अगर आप लेना चाहते हैं तो, और नहीं लेना चाहते हैं तो आपके पास में जो सो रहा है उसको बोल दे भैया तू कान में रुई लगा के सो जा, मैं तो ऐसे ही सोऊंगा सुकून से सॉरी फॉर दैट। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी, क्योंकि रिव्यू देना मुझे जरूरी था क्योंकि नया डिवाइस आया इसलिए मैंने दिया। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज इसको लाइक जरूर करें, क्योंकि लाइक अगर आप करेंगे तभी मैं व्यू जो रहता है वो व्यू काउंट नहीं देखता हूं, मैं लाइक देखता हूं। क्योंकि अगर आपको वीडियो पसंद आएगी तो आप लाइक करेंगे, लाइक करने में 1 सेकंड नहीं लगेगा, 1 रुपये भी नहीं लगेगा, कुछ भी नहीं लगेगा। तो लाइक जरूर करें। जिनको जरूरत है बहुत ज्यादा घर्राटे रहे तो उनको शेयर जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू वेरी मच।